आज हम बनाने जा रहे हैं गुड़ मेवा पाक। ये बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी है, साथ ही ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। इसे हम बनाकर 2 से 3 महीने तक स्टोर कर सकते हैं। जब आपका मन करे तब आप खाइए। ये बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी है। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल मिसेस वरुण किचन। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट्स लेंगे। काजू, बादाम, अखरोट और किशमिश, ये सारी चीज़ें हमने 50-50 ग्राम ली हैं। और हमने कुछ सीड्स लिए हैं, तरबूजे के बीज, खरबूजे के बीज और कद्दू के बीज। ये सब भी हमने 50-50 ग्राम ही लिए हैं। और हमने ये छुआरे लिए। छुआरे के हमने इसको क्रश करके इसका बीज निकाल दिया और इसको कट कर लिया है। ये भी हमने 50 ग्राम ही लिया है। और हमने ये गोंद लिया है। गोंद बहुत ही हेल्दी रहता है। ये भी हमने 50 ग्राम लिया है। और ये भी हमने ये नारियल लिया है। नारियल को हमने ग्रेट कर लिया, 50 ग्राम नारियल लिया है। और 50 ग्राम ही हमने मखाने लिए। सारे ड्राई फ्रूट्स हमें 50-50 ग्राम ही लेने हैं लगभग। और हमने 1 टीस्पून सौंठ पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर। आप चाहो तो इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और 1.5 किलो हमने ये गुड़ लिया है। और आप चाहो तो इसे कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और हमने 200 ग्राम घी लिया है। जितना हमें घी लगेगा उतना ही हम डालेंगे इसमें। बाकी जो बचेगा उसे साइड कर देंगे। ठीक है, तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और इसके ऊपर एक पैन रखेंगे। और अब हमने ये सभी सीड्स को इसके ऊपर डाल देंगे और इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। बहुत अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाता है। सिर्फ रोस्ट करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे मेरी हर आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ये सभी अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं और ये थोड़े से पफ़ी हो जाते हैं, फूलने लग जाते हैं ना, तो ये रोस्ट हो जाते हैं, तभी ये फूलते हैं। तो अब इसको हम निकाल देंगे। अब फिर से हम पैन लेंगे। अब इसमें हमने 1 टेबल स्पून घी फिर से डाल दिया है इसमें। और अब हम इसके अंदर बादाम, काजू और अखरोट, इन्हीं ड्राई फ्रूट्स को हम तीनों को इसमें रोस्ट कर लेंगे। आप चाहो तो बादाम, काजू और अखरोट के अलावा और भी आप ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। और जो भी ड्राई फ्रूट आपको अच्छे लगते हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इन सबको हमें घी में रोस्ट कर लेना है। या काजू, बादाम और अखरोट को घी में रोस्ट करते हैं ना, इसका फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए हम इसको घी में रोस्ट करते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। देखिए थोड़ी ही देर में ये फूलने लग जाते हैं। तो ये भी रोस्ट हो चुके हैं। इसको भी हम निकाल देंगे प्लेट में। और देखिए अब इसमें जो घी बचा है ना, इसी में हम मखानों को डाल देंगे और इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। इसी घी में ये मखाने अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे। हमें बहुत ज़्यादा घी का यूज़ नहीं करना है, हम बहुत कम से कम घी का यूज़ करेंगे इसमें। देखिए अब ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। ऐसे दबा के देखते हैं ना, ये क्रश हो रहा है, तो मतलब ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब इसको भी हम निकाल देंगे प्लेट में। अब हम गोंद को रोस्ट करेंगे। गोंद को भूनने के लिए हमें पैन में 2 टेबल स्पून घी लेंगे और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। क्योंकि हमें गोंद को रोस्ट करना है तो घी को सबसे पहले हम गर्म कर लेंगे अच्छे से। जब ये अच्छे से गर्म हो गया है और हम इसके अंदर गोंद को डालते जाएंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम गोंद डालेंगे इसके अंदर और रोस्ट करते जाएंगे। देखिए ये हल्का हल्का देखिए रोस्ट होने लग जाता है ना, तो पफ्फी सा दिखना है, फूले फूलने दिखना है ना, फूला फूला सा। तो ये इस तरीके से अच्छे से रोस्ट हो जाता है। देखिए अब ये रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे प्लेट में। देखिए अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हमें सभी गोंद को अच्छे से भून लेना है। थोड़ा थोड़ा करके हम भूनते जाएंगे और इसको प्लेट में निकालते जाएंगे। देखिए इस तरीके से ये रोस्ट हो चुका है। अब हम उसी पैन में नारियल लेंगे। नारियल को भी अच्छे से भून लेंगे। नारियल के लिए हमें घी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो ऐसे ही रोस्ट हो जाएगा क्योंकि नारियल में अपना ऑयल होता है। और इसको लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। देखिए ये भी भून चुका है। अब इसको भी निकाल लेंगे। और हम इसी पैन में हम पॉपी सीड्स लेंगे, खसखस, इसको भी हम डाल देंगे। 50 ग्राम ही लिया है हमने। और इसको भी अच्छे से भून लेंगे। बहुत अच्छे से इसको भून लेना। ये भी थोड़ा पफ़ी हो जाता है, हल्का हल्का फूलने लग जाता है। जब इसको रोस्ट करते हैं ना तो हल्का सा इसका कलर चेंज होने लग जाता है। देखिए अब ये रोस्ट हो चुका है। और गैस की फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है। और इसको भी हम निकाल देंगे। और हम फिर से पैन में घी लेंगे और हम किशमिश को डालेंगे इसमें और इसको भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। जब ये भूनती है ना तो ये गोल गोल फूलने लग जाती है, उससे हमें पता चल जाता है किशमिश अच्छे से भुन चुकी है। और साथ में इसके छुआरे भी डाल देंगे। दोनों ही चीज़ें मीठी हैं तो दोनों को हम एक साथ भून सकते हैं इसमें। देखिए इन सबको दोनों को एक साथ भून लेंगे अच्छे से। देखिए अब इसका कलर चेंज हो चुका है और किशमिश हमारी हल्की हल्की फूली हुई दिख रही है ना, गोल गोल हो गई है, तो ये भुन चुकी है, अच्छे से सिक चुकी है। और इसको भी हम निकाल देंगे। और सभी चीज़ों को भूनते समय गैस की फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं करना वरना जल जाएंगी।
देखिए सारे ड्राई फ्रूट्स हमने अच्छे से रोस्ट कर लिए हैं और सबको हमने क्रश भी कर लिया है। देखिए हमने मखाना को हाथ से प्रेस करके अच्छे से क्रश कर लिया है और हमें ड्राई फ्रूट काजू, बादाम और अखरोट को अच्छे से हमने क्रश कर लिया है इस तरीके से। देखिए मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से करना है। देखिए हमने ये खलबत्ता लिया है और इसके अंदर ये डाल देंगे और इस तरीके से इसको क्रश कर लेंगे। मोटा मोटा क्रश करना, ज़्यादा बारीक नहीं करना, क्योंकि खाते समय थोड़ी थोड़ी बाइट्स आती है ना तो अच्छा लगता है। और आप चाहो तो इन सभी ड्राई फ्रूट्स को ग्राइंड भी कर सकते हैं। देखिए अब हमने गोंद लिया है, इसको हम एक कटोरी की हेल्प से इसको हल्का हल्का क्रश करेंगे। जो बहुत ज़्यादा बड़े बड़े पीसेस है ना उनको हमें अच्छे से क्रश कर लेना है और ज़्यादा नहीं पीसेंगे। अगर ज़्यादा क्रश कर देंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। क्रंच आता है इसका, बहुत अच्छा लगता है पाक में। देखिए अब ये अच्छे से क्रश हो चुका है और इसको भी इसी में डाल देंगे। सारे ड्राई फ्रूट्स हमारे अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब इन्हीं सभी ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हाफ़ टी स्पून इलायची पाउडर डाल लेंगे। इलायची पाउडर डालने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। अब इन सभी ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से मिक्स कर लें, क्योंकि हमें गुड़ के अंदर इसको मिक्स करेंगे। उससे पहले हमें सभी ड्राई फ्रूट्स को मिक्स कर लेना है, क्योंकि उस समय गुड़ में डालेंगे ना तो अच्छे से मिक्स करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, क्योंकि वो जल्दी से जमने लग जाता है। इससे ड्राई फ्रूट्स को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम गैस ऑन करेंगे और इसके ऊपर हम बड़ी कढ़ाई रखेंगे। एक बड़ी कढ़ाई लेंगे, इसको हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है और हम इसके अंदर 1 टेबल स्पून घी डालेंगे। बस 1 टेबल स्पून घी चाहिए, हमें ज़्यादा नहीं डालना। देखिए हमने 200 ग्राम घी लिया था, जिसमें से इतना घी बच गया है। इसको साइड कर देंगे और जब तक घी गर्म हो रहा है तब तक हम अपनी थाली को अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं, क्योंकि हम इसके ऊपर पाक को निकालेंगे ना, इसलिए इनको भी अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं, वरना पाक चिपक जाएगा ना इससे। इसलिए हमें इसको ग्रीस करना बहुत ज़रूरी है। दोनों थालियों को हमने ग्रीस कर लिया। देखिए अब घी भी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो अब हम इसके अंदर सबसे पहले सौंठ पाउडर डालेंगे। इसको हल्का सा रोस्ट करेंगे और हल्दी पाउडर डालेंगे। हमने हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर लिया और हाफ़ टी स्पून सौंठ पाउडर लिया। दोनों को डाल देंगे और अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। देखिए ये हो गया है और गैस की फ्लेम को हमें स्लो कर देना है। और अब हम इसके अंदर क्रश किया हुआ गुड़ को डाल देंगे। 1.5 किलो गुड़ लिया है हमने और इसको अच्छे से हमने क्रश कर लिया है और इसको कढ़ाई में डाल देंगे और इसको मेल्ट होने देंगे। इसको अच्छे से मेल्ट होने देंगे और गैस की फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है। मेल्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन इसलिए इसको गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे ना तो गुड़ जल जाएगा, तो गुड़ का टेस्ट ख़राब हो जाएगा, कड़वा लगने लगेगा गुड़। इसलिए हमें ध्यान रखना है, गैस की फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है और गुड़ को अलट पलट करते हुए अच्छे से मेल्ट होने देंगे। ये मेल्ट होने में ज़्यादा टाइम ही लगेगा। तो देखिए हमने थोड़ा सा पानी डाला है, 1-2 चम्मच, तो इससे क्या है वो जल्दी मेल्ट होने लग जाएगा। इसमें थोड़ी सी स्टीम आएगी, उससे वो जल्दी से मेल्ट होने लग जाएगा। देखिए हम गुड़ भी अच्छे से मेल्ट होने लगा है, ये भी मेल्ट हो रहा है ना, आपको पता ही चल रहा है ना। देखिए जब ये गुड़ मेल्ट हो जाएगा ना तो बिल्कुल इस तरीके से दिखने लगेगा। देखिए इसमें भी थोड़े थोड़े लम्स रह गए हैं, वो भी अच्छे से हो जाएंगे अभी 2 मिनट में। 5 से 10 मिनट लग जाते हैं गुड़ को मेल्ट होने में। जब ये अच्छे से मेल्ट होने लग जाएगा और इसमें उबाल आने लग जाएगा तो तब हम इसके अंदर गुड़ डालेंगे। देखिए अब ये अच्छे से मेल्ट हो गया। देखिए दिख रहा है, पता चल रहा है ना आपको गुड़ किस तरीके से हो गया है। इस तरीके से हो जाना चाहिए गुड़, तभी हम इसके अंदर अब ड्राई फ्रूट्स को डालते जाएंगे फटाफट से। बहुत केयरफुली करिएगा, क्योंकि हाथ जल गया ना बहुत दर्द होएगा फिर आपको। देखिए अब इसके अंदर हम ड्राई फ्रूट्स को डालेंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। बहुत जल्दी जल्दी करना है, क्योंकि एकदम से जमने लग जाता है। इस समय हमें गैस की फ्लेम को स्लो ही रखना है और हम सारे ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। देखिए इस तरीके से हमें मिक्स करना है। मैंने अब सभी ड्राई फ्रूट्स को हम डालते जाएंगे। इसमें 2-3 बैच में मैंने ड्राई फ्रूट्स को डाला है, एक साथ ही डालेंगे ना तो मिक्स करने में दिक्कत आएगी, इसलिए हमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। आप भी इसी तरीके से करिएगा जैसे मैंने किया है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए अब मैंने सारा ड्राई फ्रूट डाल दिया है और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अब इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे जैसे ये इसमें मिक्स होता जाएगा ना, और ड्राई फ्रूट सभी ठंडे हैं और गुड़ गर्म है और ये तुरंत ही जमने लग जाता है। इसलिए हमें थोड़ी गैस की फ्लेम को हमें चालू ही रखना और स्लो पे ही रखना है, हाई नहीं करना, वरना गुड़ जलने लग जाएगा। इसलिए गैस की फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है और जल्दी जल्दी हाथ चलाना पड़ता है इस समय। आप चाहो तो किसी की हेल्प भी ले सकते हैं। देखिए ये अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब हम इसको गैस से हटा देंगे और थाली में डालेंगे।
देखिए इस तरीके से हम थाली में डालेंगे और अच्छे से फैला देंगे। इसको बहुत अच्छे से हमें इसे पूरी थाली में फैला देंगे। इस तरीके से हमें 2 थालियाँ लगेंगी, 2 थालियों में ये आ जाएगा। देखिए इस तरीके से हमें कटोरी की हेल्प से इसको एक सा कर देंगे, क्योंकि एक से स्मूथ हो जाएगा। ऊपर से थोड़ा सा हमने ड्राई फ्रूट डाल दिए और इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे फिर से। देखिए इस तरीके से हमने 2 थालियाँ बना के तैयार कर ली हैं और हम इसमें थोड़े थोड़े कट लगा देंगे स्क्वायर स्क्वायर पीसीज में। दोनों थालियाँ बनके तैयार हो चुकी हैं। ठंडा होने से पहले हम इसको इसमें कट के निशान लगा देंगे। अगर ठंडा हो गया ना एक बार तो कटना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए इसमें स्क्वायर पीसेस में कट कर लेंगे। आप चाहो तो इसको लड्डू की शेप में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं स्क्वायर पीस में ही बनाती हूँ क्योंकि गुड़ काफ़ी गर्म होता है तो बनाने में थोड़ी दिक्कत आती है। आप इस तरीके से भी इसको कट कर सकते हैं, क्योंकि ये जैसे जैसे ठंडा होता जा रहा है ना वैसे वैसे ये हार्ड होने लग जाता है, इसलिए हमें पहले से ही हमें ये सारे कट लगा देने हैं इसमें। तो जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद निकालने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ये देखिए अच्छे से सेट हो चुका है। अब मैं इसके आपको पीसेस निकाल के दिखाती हूँ एक बार और। अब इसको इस तरीके से करेंगे क्योंकि ये जम जाते हैं ना, ये क्योंकि गुड़ है तो जम जाता है, टाइट होने लग जाता है। और हम इसको निकालेंगे इस तरीके से। देखिए हम पहले बीच से निकालेंगे, बहुत अच्छे से निकल जाता है। थोड़ा सा अगर ये ज़्यादा ही टाइट हो जाता है, नहीं निकलता है, तो गैस पे रख के थाली को हल्का सा घुमा दीजिए और फिर उसके बाद आप निकालिए। बहुत ही इजी तरीके से निकल जाते हैं पीसेस, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। देखिए गुड़ का पाक बनके तैयार हो चुका है। ये बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी है। आप अपनी फैमिली के लिए बनाइए और सभी लोग इसको एंजॉय करेंगे। आप सभी को बहुत पसंद आएगा। एक बार आप बना के तो देखिए, तभी तो आपको पता चलेगा कितना टेस्टी है और कितना हेल्दी है। तो आपको अगर ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना, और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ओके बाय, थैंक यू।